हेलो, जितने भी एसी टेक्नीशियन भाई हैं, कैसे हो आप सब लोग। गर्मी देख रहे हैं आप किस तरह पड़ रही है। हम यहाँ आए हैं एसी की पीसीबी लगाने के लिए। ये बरेली में मेगा मेंशन है, दोहरा रोड की तरफ 39 नंबर मकान है। इसके अंदर हम आए हैं। इस बॉक्स में हमारी पीसीबी है, मित्सुबिशी एसी की इन्वर्टर। हम आपको दिखाते हैं, लगाते हैं पीसीबी। जब इतनी गर्मी पड़ रही है, इतनी गर्मी में बर्दाश्त नहीं होता है जब कस्टमर नहीं आता है। कम से कम 15 मिनट हो गए बेल बजाए हुए, अभी तक कोई रिस्पांस नहीं है। और फिर जब कस्टमर को ज़रूरत होती है तो फ़ोन करता रहता है। अब 2 मिनट का सब नहीं, तब फ़ोन पे फ़ोन, जब आ जाओ तो रिस्पांस ही नहीं है। वही है, क्या करें, इंतज़ार करना पड़ेगा ना। जैसे कि हमने बताया, हम कस्टमर के घर में आ गए हैं। ये पीसीबी हम आउटडोर के अंदर लगाएंगे। ये देखिए, ये सेफ्टी के लिए देते हैं। इसमें गैस भरी हुई है कि हमारे पीसीबी डैमेज ना हो। ये है, बाकी ये हमारी पीसीबी है। ये हमारी मित्सुबिशी एसी की पीसीबी है। ये देख रहे हैं आप, ये इनकी जो पहले लगी हुई थी वो ख़राब हो चुकी है। इनका वारंटी में एसी है। पूरी पीसीबी रिप्लेसमेंट हो चुकी है, उसमें कोई काम नहीं हुआ है कि रिपेयर वगैरह। कंपनी ने जो है दूसरी पीसीबी दे दी है। अब हम इसे लगाते हैं, ऊपर जाते हैं। आउटडोर इसके ऊपर लगा हुआ, आउटडोर के पास आ चुके हैं। ये देखिए, मित्सुबिशी हैवी इंडस्ट्रीज इन्वर्टर मॉडल। ये हमें से खोल, हमने ऊपर वाला इसका कवर खोल लिया। आप ये फ्रंट वाला कवर खोलेंगे। हाँ, ये देख सकते हैं, हमने ये कवर हटा दिया है। इसकी पीसीबी हम खोल के ले गए थे, इसके अंदर पीसीबी नहीं है। और ये पीसीबी लगाएंगे हम जो लेके आए हैं। ठीक है दोस्तों, ये हम पीसीबी इसके अंदर लगा रहे हैं। देखिए, कंप्रेसर के UBW हमने तार लगा दिए हैं। और बाकी और हम अभी दिखाते हैं आपको पीसीबी। बाकी ये 2 तार हमारे बचे, ये इसमें लग जाएंगे। पहला इसमें लग गया हमारा, ये लग चुका है। दूसरा हमारा येलो वाला, ये लग जाएगा नीचे। बाकी हमारे ये 3 बचे।